जय श्री राम। अखिलेश जी, आपका फोन बज रहा है राम की कृपा से। शायद किसी को कोई अर्जेंट बात करनी है। अखिलेश जी, शायद आपका फ़ोन बहुत ही अधिक देर से बज रहा है। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपना फ़ोन का ग्रीन बटन दबाकर फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना, श्री नारायण की कृपा से। मिस्टर अखिलेश, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही अधिक देर से बज रहा है। अखिलेश जी, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए ना। जय श्री राम।